सैमसंग टॉप लोड मॉडल है इको बबल्स डिजिटल इन्वर्टर। अब इसके अंदर कपड़े किस तरह से आपको वॉश करना है, रिंस करना है, स्पिन करना है। सबसे पहले आपको मशीन का यहाँ से पावर बटन ऑन करना है। ऑन करने के बाद में ये नंबर 1 सेलेक्टेड आ गया यहाँ पर और ये नॉर्मल मोड है। यहाँ से आपको स्टार्ट कर देना है और आपका जो डिटर्जेंट पाउडर है वो यहाँ पे आपको डालना है और कपड़े यहाँ पे और आपको डोर लगा देना है, स्टार्ट कर देना है। ओके, ये हो गया आपका मशीन स्टार्ट। ये हो रहा है वॉश, यानी आपका कपड़ा सबसे पहले पानी लेकर के भिगाएगा। ये होता है रिंस, यानी कपड़ा निचोड़ेगा। ये होता है स्पिन, यानी कपड़ा ड्राई करेगा। ये प्रोसेस आपको ऑटोमेटिकली होगा। इसके अलावा आपको कोई भी बटन प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। ये आ गया आपका 46 मिनट्स।